सन 1970 के टाइम पर अमेरिका ने करीब 20 लाख टायर समंदर में फेंक दिए। इसके पीछे की वजह यह थी कि उस टाइम अमेरिका के पास बहुत ज्यादा पुराने टायर इकट्ठा हो गए थे। तब उन्होंने सोचा कि क्यों ना ये भला काम कर दिया जाए। एक काम करते हैं, इन टायर्स को समंदर में डाल देते हैं। समंदर में ये टायर आर्टिफिशियल रीफ का काम करेंगे। इंटेंशन ये थी कि समंदर में रहने वाले छोटे जीव जंतुओं को इन टायरों में रहने के लिए घर मिल जाएगा। लेकिन हुआ इसका उल्टा। कुछ साल में ही टायरों के गलने से समंदर में प्रदूषण फैलने लगा। टायरों के अंदर से निकले तार से मछलियां जख्मी होने लगी। तभी 2007 में इन टायरों को समंदर से बाहर निकालने की योजना बनाई गई, जिसमें हजारों टायर समंदर से बाहर निकाले गए, लेकिन लाखों अभी भी बाकी हैं। तभी तो कहते हैं प्रकृति के मामले में अपनी होशियारी नहीं दिखाना चाहिए।